पता है कल रात तुम्हारी रिंगटोन से शुमेंग डर गई थी। लेकिन ये तो बड़ा ट्रेंडिंग और हैपनिंग रिंगटोन है, स्टैंडिंग ग्राउंड हॉग वाला। चुप हो जाओ। वो ऐसे ही बोलता है। हाँ! इसमें डरने की क्या बात है? जानती हो चीखते हुए ग्राउंड हॉग्स को शिकारी खा जाया करते हैं। मुझे नहीं जानना है। रिंगटोन चेंज करो। समझ गई बाबा, जब वो उठ जाएगी उससे कहूंगी अपनी पसंद की रिंगटोन सेलेक्ट कर ले, प्रॉब्लम ही खत्म। वही वाला पाला पाला पम पाला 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 बू पाला पाला पीडी पाला पम पम पम।